दोस्तों तुसा जिमें कि तुसा फजर डिठा है थ्रेशर लगी खड़ी तो हाली तक भी दाने पैन थे, ठीक है ना। तो असा जरा है ना गिना है इन ज़मीन वाले किने मोटा, तो ये ज़मीन वाला जरा है ना हाल फिलहाल यानी कि असा साकू डिठा होया यानी कि बाहर ते आए खड़े न गोदे तो वो गए भाज मुजेरा। तो हुण ये देखे कुड्ढी भी पाती लाथी होंदी तो तुसा देख सकते वे। बाकी ये भो भी लाथे थिया, ये तुसा बिल्कुल भी देख सकते वे। ये देख गिनो ये भो लाथे थिया, ठीक है ना। ये भो लाथे वे थिया तो ये दाने लाथे थे। हुण गोदा जरा है ना असा आए खड़े से तो जरा है ना मुजेरा हुण हाली तक भी कोई नहीं आया। तो दाने पावे आ डेदा तो वधे बहु परने वधे थिया इडे आवे तो पता लगे। तो बाकी तो सारा चैनल भी सब्सक्राइब जरूर करे सो, क्योंकि तो पता है सारा चैनल सराकी है इको सपोर्ट चाहिए थोड़ी। जरा बंदा ही देखे चैनल सब्सक्राइब दस्ती फौरन ही कर देवे तो पर तुम्हारी मेहरबानी हो सी। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल सब्सक्राइब।